Hi guys, this is DJ from DJ's Automotive. I hope you are doing good and I'm back with another video. So guys, आज है हमारे पास Audi R8 के लिए स्टीयरिंग व्हील. ये Audi R8 में तो लगता ही है, साथ ही साथ और भी Audi की कार्स के अंदर लग जाता है. अच्छे से इसके अंदर कॉन्फ़िगर करा हुआ है, सब कार्स के लिए इंस्टॉलेशन हो सकती है. तो इसको हम सबसे पहले करते हैं ओपन. ये ऐसे क्यूब शेप में आता है, इससे ये डैमेज प्रूफ रहता है. बाकी जब हम इसे शिप करते हैं तो हम थोड़ी और पैकिंग करते हैं. सबसे पहले देखने को मिल जाती है हमें यहाँ पे बबल रैप. को काट लेते हैं और ये आ गया हमारा R8 का स्टीयरिंग व्हील. वैसे तो R8 डिसकंटिन्यू हो गई है ऑडी में, लेकिन अभी भी बहुत सारी R8 है इंडिया में जिनके लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो. तो इसको हम कर देते हैं पहले ओपन पूरी तरीके से. ये हमारा स्टीयरिंग आप देख सकते हो R8. यहाँ पे आपको स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है, उसके बाद आपको ड्राइव सिलेक्ट मोड्स मिल जाते हैं, पैडल शिफ्टर्स हैं, सारे बटन्स वर्किंग में मिल जाते हैं, शिफ्ट लाइट्स मिल जाती हैं आपको, परफोरेटेड लेदर मिल जाता है, ओरिजिनल कार्बन फाइबर है. आपको यहाँ पे हब और इसका जो एयर बैग मिल जाएगा हॉर्न पैड के साथ, और यहाँ पे आपको R8 की ऑडी की बैजिंग मिलेगी. सो गाइज यहाँ पे कुछ वायरिंग है, मॉड्यूल्स हैं जो कि OBD में लग के RPM शिफ्ट लाइट्स के साथ काम करेंगे. इसको आप ऑडी A4 में लगाना चाहते हैं तो उसमें भी इंस्टॉल कर सकते हैं. ग्रिप बहुत ही ज़बरदस्त है, और जहाँ से इसको थिक होना चाहिए था वहीं से थिक है, और जहाँ से स्लिम होना चाहिए बिल्कुल वहीं से स्लिम है. अंदर से रेड स्टिचेस है. और अगर आप इसको इंस्टॉल कराना चाहते हैं तो हमारा जो शोरूम है पंजाबी बाग में, प्रो कस्टम कार्स, वहाँ पे भी इसकी इंस्टॉलेशन पॉसिबल है. कुछ नहीं करना होता, बड़ा इजी इंस्टॉलेशन है इसका. और अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बाय करने की डिटेल्स है. आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं. कई बार कॉल्स बहुत ज़्यादा होने की वजह से हम उठा नहीं पाते, तो आप हमें व्हाट्सएप कर देंगे तो उसके ऊपर आपको रैपिड रिप्लाई मिल जाएगा जल्दी से जल्दी. सो आई होप आपको आज का वीडियो हमारा पसंद आया होगा. अगर आपको वीडियो और ऐसा कंटेंट बार बार देखना है चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और बेल आइकन को दबाना भी मत भूलना. तो आज के लिए इतना ही था. थैंक यू.